हमको उबासी क्यों आती है? हर बार उबासी का मतलब नींद ही नहीं होता, बल्कि कई बार हमें उबासी इसलिए भी आती है क्योंकि हमारे शरीर को तो टाइम टाइम पर आराम मिलता रहता है, लेकिन हमारे दिमाग को कभी भी आराम नहीं मिलता, इसीलिए वो गर्म हो जाता है और उसी को ठंडा करने के लिए हमें उबासी आती है। और उबासी लेते वक्त हम जब भी मुंह को खोलते हैं तो ठंडी हवा अंदर जाती है और गर्म हवा बाहर आती है, जिससे हमारा दिमाग काफी ठंडा होता है। और कई बार तो उबासी दूसरे इंसान को देखकर भी आ जाती है। क्या इस वीडियो को देखकर आपको भी उबासी आई है? मुझे तो इसे बनाते वक्त ही कई बार आई है।